दोस्तों यह है सांप घर। चलिए देखते हैं भाई किस प्रकार के सांप हैं इसमें। देखते हैं भाई दोस्तों किस प्रकार के सांप इसके अंदर मिलते हैं भाई देखने को। ओ भाई शीशे से हाथ दूर रखें। दोस्तों आप देख सकते हैं भाई इसमें अजगर है भाई। बहुत खतरनाक अजगर है भाई इसमें। इसमें भी अजगर है भाई, बहुत खतरनाक है, देख सकते हो आप। और दोस्तों इसमें 2-3 अजगर हैं, देख लो बैठे हैं भाई। ये देखो भाई, ये देखो सब अजगर भाई, इसमें सारे अजगर है। पानी में बैठा हुआ भाई ये। वो देखो दोस्तों बैठा अजगर। अभी इसके बच्चे हैं भाई। और इधर केटल छोड़ा है भाई। इधर भी अजगर है भाई, देखो इधर भी अजगर है, सारे अजगर सांप हैं। ये देखो भाई बहुत बड़ा अजगर है ये। दोस्तों आप देख सकते हैं भाई अजगर है ये। इसमें सारे अजगर भाई हर प्रकार के हैं। दोस्तों एक ये भी अजगर है, बैठा भाई शांत बना के। दोस्तों ये सारे अजगर हैं। अब अलग सांप दिखाएंगे आपको। दोस्तों आप देख सकते हैं भाई ये रसल वाइपर है भाई, रेड सैंड बोआ। दोस्तों देखिए ये रेड सैंड बोआ है भाई। दोस्तों इसमें भी रसल वाइपर सांप है भाई, लेकिन दिख नहीं रहा भाई ये। दोस्तों इसमें भारतीय कोबरा, लेकिन वो कुचरी के अंदर बैठा है भाई, दिख नहीं रहा, क्या करें भाई। और दोस्तों ये धामिन तो बाहर बैठा, देखो लकड़ी के अंदर, लेकिन दिख नहीं रहा भाई, शीशा है ना गाम की वजह से। चलिए देखते हैं दोस्तों इसमें कौन सा सांप है। इसमें कोई सांप नहीं है भाई। दोस्तों इसमें भी रेड सैंड बोआ सांप है, जो कि इसमें दिख रहा है भाई, बैठा है। और दोस्तों भारतीय कोबरा सांप इसमें दिख रहा है भाई, वो देखो साइड में बैठा है भाई, देख लो वो देखो भाई। दोस्तों इसमें बाल पैथन सांप है, जो कि ये बैठा सामने भाई साइड में। सबसे अच्छा देखने को यही मिला भाई। दोस्तों इसमें मिट्टी वाला सांप है, लेकिन वो दिख नहीं रहा भाई, क्योंकि इसमें मिट्टी भी है ना, इसी वजह से दिख नहीं रहा। क्या पता इसमें छुपा हो, लेकिन दिख नहीं रहा भाई। और इसमें कौन सा सांप है भाई, सामान्य हरा इगुआना। दोस्तों ये बैठा देखो साइड में, लकड़ी साइड में देखो भाई।